दोस्तों, प्रवी का प्यार भरा नमस्कार। चलो, सुहानी सुबह में हिंदी भावतरंग का थोड़ा बहुत मजा उठाओ। आज की एक कविता एक छोटी सी तुलना है। किसकी, किसके साथ, इस सवाल को यह कविता ही जवाब है। पेश करता हूं मेरी ही एक कविता। इस दुनिया की हर औरत के सम्मान में। शीर्षक, नदी और औरत। आसमां से गिरता है पानी, आसमां से गिरता है पानी। नदियों में बहते रहता है यही पानी, नदियों में बहते रहता है यही पानी। नदियां खुशी से झूमने लगती है, बहने लगती है। नदियां खुशी से झूमने लगती है, बहने लगती है। मिलती है जहां दो नदियां, मिलती है जहां दो नदियां। संगम उसे कहते हैं, संगम उसे कहते हैं। न जाने कैसी कैसी राहें, न जाने कैसी कैसी राहें बहते बहते चलते हुए ये आपस में आके मिलती है, ये आपस में आके मिलती है। संगम उसे कहते हैं, संगम उसे कहते हैं। बहते पत्थरों के कितने घाव, बहती रेत के कितने घाव, सहते सहते ये कहीं ना कहीं मिलते रहती है, मिलते रहती है, मिलते रहती है। मिलती है एक दूसरे को तो रूप अपना अपना भुलाकर मिलती है। लेकर नया रूप फिर, लेकर नया रूप फिर नए सफर पे दो से एक होकर बहने लगती है, बहने लगती है। मस्त मजे में बहते बहते, मस्त मजे में बहते बहते ये तो मंजिल तक पहुंचती है, मंजिल तक पहुंचती है। अपने अस्तित्व को भुलाकर, अपने अस्तित्व को भुलाकर अपने प्यारे प्यारे सागर में खो जाती है, अपने प्यारे प्यारे सागर में खो जाती है। मौत को गले लगाना पड़ा तो भी हंसते हंसते वो उसी में समा जाती है, उसी में समा जाती है। ऐसे समर्पण को ही, ऐसे समर्पण को ही हंसते हंसते ही वो स्वीकार लेती है और जिंदगी का सार्थक मानती है, जिंदगी का सार्थक मानती है। क्या एक औरत और एक नदी, इसमें कुछ समानता होती है? क्या एक नदी और एक औरत, इसमें कुछ समानता होती है? औरत भी तो इसी का एक रूप है, औरत भी तो इसी का एक रूप है। भुलाकर खुद का अस्तित्व, भुलाकर खुद का अस्तित्व दिलो जान से किसी की बन के रहती है, दिलो जान से किसी की बन के रहती है। सच कहता हूं, समर्पण नदी का हो या औरत का, नदी तो सागर में समा कर रहती है और ये औरत भी तो, और ये औरत भी तो किसी एक को सागर मानकर उसी में पिघलकर सारी जिंदगी गुजारती है, सारी जिंदगी गुजारती है।
उसी की भलाई के लिए उस भगवान को पूजते रहती है, उसी की भलाई के लिए उस भगवान को पूजते रहती है, खुद का अस्तित्व भूल ही जाती है, भूल ही जाती है। समर्पण इस औरत का भी तो भुला नहीं जाएगा, भुला नहीं जाएगा दोस्तों। समर्पण औरत का भी तो कभी भुलाया नहीं जाएगा, कभी भुलाया नहीं जाएगा, कभी भुलाया नहीं सकता। कोई भुला नहीं सकता, कोई भुला नहीं सकता। नदी और औरत बस समर्पण की मूर्ति है। नदी और औरत बस समर्पण की मूर्ति है। उसे पूजना हमारा फर्ज है, उसे पूजना हमारा फर्ज है। नदी और औरत बस समर्पण है, समर्पण है, समर्पण है। दोस्तों, जब भी आप दिल से ऐसे कुछ मेरे लफ्ज सुनोगे, मैं एक विनती करूंगा, हेडफोन्स लगाइए और पलके मिटाकर इस कविता को तहे दिल से सुनिए। मुझे आत्मविश्वास है मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी नजर के सामने, आपकी मिटी हुई पलकों के सामने सबसे पहले तो सिर्फ आपकी मां की तस्वीर आएगी। और अगर आपकी कोई बहन है तो उसकी भी उन मिटी पलकों के सामने अपने बहन की भी जरूर तस्वीर आएगी, जरूर तस्वीर आएगी। आखिर ये जो समर्पण की वृत्ति है, ये जो समर्पित होने की एक ताकत है, ये ताकत उस भगवान ने सिर्फ औरत को दी है। और मैं तो कहता हूं, इसी ताकत पे तो ये दुनिया चली है, ये दुनिया चली है। यह कविता इस दुनिया की समर्पण करती हुई ऐसी सारी औरतों के चरणों पे नमन करते हुए आज मैं यह कविता अर्पित करता हूं। और दोस्तों, अगर अच्छी लगे तो जरूर अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपनी बहनों के साथ इस कविता को शेयर करना मत भूलिए। बस ऐसे ही साथ देते रहो। यह प्रवि तो आपको रोजाना मिलने की कोशिश जरूर करता रहेगा। कभी हिंदी भाव तरंग लेके, कभी अंदाज शायराना लेके, या कभी खुद की मराठी कविताएं लेके, या कभी इंग्लिश कोटेशंस लेके, इंग्लिश ब्यूटीफुल सेंटेंसेस लेके, या कभी कोई गीत, या कभी कोई गजल की बहार, सब कुछ लेके बस मिलता रहेगा। आज के लिए अलविदा मेरे दोस्तों।